Now the new exercise children, uses of animal, standard second EVS चैप्टर नंबर 24। अब हम जानवरों के उपयोग देखेंगे। इसके अंदर क्या क्या है, ये एक्सरसाइज को हमको सॉल्व करना है। आंसर द क्वेश्चन, नेम टू एनिमल दैट गिव अस मिल्क, दूध देने वाले दो जानवर का नाम लिखना है। काऊ गोट या काऊ बफेलो भी लिख सकते हैं आप। नेम टू एनिमल दैट कैरी अवर लोड, हमारा बोझा कौन ढोता है, दो नाम लिखना है। कैमल, हॉर्स और डोंकी, या हॉर्स और डोंकी भी लिखा तो चलेगा। हु गिव अस वैक्स एंड हनी, हमको जो है शहद और वो कौन देता है, मोम तो बीज। नेम टू लेदर आर्टिकल्स, जो चमड़े से बनी दो वस्तु के नाम लिखना है। पर्स और शूज़। फिर लिखना है नेम टू एनिमल्स दैट ड्रॉ कार्ट, जो गाड़ी को खींचते हैं, ऐसे दो जानवर के नाम लिखना है। बुल और कैमल, है ना। अब मैच द टू कॉलम। बीज से क्या है, वैक्स। और शिप जो है उससे हमको क्या मिलता है, वुल। और हैन से हमको क्या मिलता है, एग। और बफेले से क्या मिलता है, दूध यानी मिल्क। और सिल्क वॉर्म से हमको क्या मिलता है, सिल्क, है ना। ये लास्ट चैप्टर है आपके ईवीएस का, आखिरी वाला। बाद में मैं इंशाल्लाह जो है एक्सप्लेनेशन के हर एक चैप्टर अपलोड करूँगी। फिल इन द ब्लैंक्स है, बॉक्सेस में वर्ड्स दिए हैं, वो करेक्टली आपको यहाँ फिल करना है। एनिमल गिव अस मैनी थिंग्स, वी शुड नॉट टीज एनिमल, परेशान नहीं करना उनको, चिढ़ाना नहीं। वी शुड नॉट किल एनिमल फॉर फन, मज़े के लिए हमको उनको मारना नहीं चाहिए। स्किन ऑफ डेड एनिमल इज़ कॉल्ड लेदर, जो चमड़ी है मरे जानवर की वो क्या कहलाती है, लेदर यानी चमड़ा। सिल्क वॉर्म गिव अस सिल्क, जो रेशम का कीड़ा रहता हमको उससे क्या मिलता है, रेशम मिलता है। सॉल्व द रिडल, पहली बुझाना है। माई होम इज़ हाई, आई गिव यू हनी, शहद हमको किससे मिलता है, बी, है ना, मधुमक्खी से। आई हेल्प द फार्मर, आई ड्रॉ कार्ट टू, मैं किसान की मदद करता हूँ और गाड़ी खींचता हूँ, तो क्या आएगा, बुलक कार्ट, BULLCART। तो यहाँ आपका पूरा ईवीएस का चैप्टर ख़त्म होता है। गुड बाय चिल्ड्रन, प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू।